मैंने अभी आपको वैसे ही करना है, ठीक है? जय श्रीमान, कैंप फायर की सारी तैयारियां हो चुकी है। कृपया कार्यक्रम शुरू करने की अनुमति प्रदान करें। जय श्रीमती, कैंप फायर की सारी तैयारियां हो गई है। कृपया कार्यक्रम शुरू करने की आज्ञा दें। अनुमति जल्दी करो। संदेश वाहक आए और अपना संदेश प्रस्तुत करें। मैं पूर्व दिशा से आई हूँ, अनुशासन का संदेश लाई हूँ। मैं पश्चिम दिशा से आई हूँ, हिंसा का संदेश लाई हूँ। सेंटर में आओ, यहाँ पे सेंटर। हिंसा है, अहिंसा बोलो ना, क्या बोल रहे हो? मैं पश्चिम दिशा से आई हूँ, अहिंसा का संदेश लाई हूँ। अरे साइलेंट। उत्तर दिशा से आई हूँ, राज भक्ति का संदेश लाई हूँ। मैं यहाँ से बोलते हुए जाना। आई हूँ, मैं सत्य का संदेश लाई हूँ। जाजब ने जल्द जाए, ध्यान रखना है ना। हाथ में ले लो, या कोई बीच के वो ले लेते हैं। कौन सी टोली का था कैंप फायर का? पर आए और आग प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ करें। प्रज्वलित हो गई आग वही नहीं, उनका प्रज्वलित करेगा। ले लो मोमबत्ती। एक साथ खड़े होंगे सभी। साइलेंट प्लीज। एक साथ सावधान, मेरे साथ दोहराएंगे। आओ हम सब मिलकर इन्हीं भावनाओं के साथ आज के कैंप फायर की शुरुआत करते हैं। कैंप फायर सॉन्ग शुरू। आग हुई है रोशन, आओ आग के पास, आग हुई है रोशन, आओ आग के पास। आग से रोशन अपनी बस्ती, आग से रोशन अपनी बस्ती। कैसी बुलंदी, कैसी बस्ती, कैसी बुलंदी, कैसी बस्ती। रंजो अलम को भूल भुलाओ, आओ आग के पास। आग हुई है रोशन, आओ आग के पास। सूरज डूबा निकले तारे, सूरज डूबा निकले तारे। खत्म हुए सब काम हमारे, खत्म हुए सब काम हमारे। मिलकर भाग्य जगाओ, आओ आग के पास। आग हुई रोशन, आओ आग के पास। बैठे सभी अपनी जगह पे।